पीसीबी होता है या डिस्प्ले पीसीबी आप लोग बोल सकते हैं, वो प्रॉब्लम कर रहा था। तो चलिए इसको खोल कर देखते हैं क्या दिक्कत है। और वैसे में हम डिस्प्ले पीसीबी लेकर भी आए हैं साथ में, और साथ साथ इसमें ट्रांसफार्मर का भी प्रॉब्लम हो रहा था, क्योंकि उनका कस्टमर से हमने बात किया था तो उन्होंने बताया था कि इस तरह का काम हम बाहर में करवाए हैं, तो उस हिसाब से हम अपना सामान लेकर आए थे। तो पहले इसको चेंज करते हैं, चेंज करने के बाद देखते हैं क्या होता है, और उसके बाद फिर देखते हैं आगे क्या करना होगा इसमें। तो अभी तत्काल जो है सो इसको चेंज कर चुके हैं, और उसके बाद जो है सो आपको दिखाएंगे वीडियो में, आप देखते रहिए कि कैसे कैसे काम होता है इसमें, और क्या इसमें चेंज हो सकता है और कैसे चेंज होता है। तो बाकी वीडियो में बने रहे। ये हमारा पैनासोनिक का पार्ट्स है जो आप लोगों को बता रहे थे, जिसमें कंट्रोल पीसीबी है और एक ट्रांसफार्मर है। तो ट्रांसफार्मर भी जो है सो कंपनी का ही है, और ये डिस्प्ले